हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। घर में पानी पानी चलिए पानी। हम तो बाहर में आए। अरे सपुआने ने को अरे तो पानी ये भाई ये तो यही डूब गए हम। ये नीचे है, वो तो ज्यादा पानी है नीचे, तो पानी है पानी है। अरे देखिए सांप ताम का बड़ी डर है। वहाँ तो लाओ पानी है। उसी क्यों, कौन पहले रूम में है, दूसरा रूम में है? दूसरा रूम में है। ज्यादा गेट मत खोलना, पानी तो बहुत तेज है। अब जो हेली का ऐसा पीला बोल। हाँ, डूबने के लिए नहीं जाएंगे हम उधर। जानते हैं कौन उधर दलदल में जाएगा फंसने के लिए? अंदर खुलेगा गेट? हाँ अंदर खुलेगा। क्या नन्नी नहाएगी? आएगी नन्नी नहाने के लिए। अरे आप कौन कीजिए दिमाग खराब करने के लिए फालतू वो वीडियो नहीं। हम तो नहीं करेंगे। हाँ इस हाँ अरे किताब तैर रहा है, मेरा तो किताब तैर रहा है। किताब तैर रहा है, बहुत पानी है नीचे। वीडियो बना डाल दो, भेजना ये इसका। पानी बहुत है, पतो नहीं चलेगा। आ सपुआ सब होगा काल। हाँ देखिए वो हिलने तो हमको भी आता है, लेकिन गंदा पोड़ी है तो इतना जाने की इच्छा नहीं कर रहा। हाँ आप भी आइए तो लगाते हैं। ये वाला जो रूम है ना, ये वाला वो दूसरा रूम, वो वाला वो अरे पानी में डूब जाएंगे फोन में लेके। घुसे और नहीं उतना होगा, नहीं उतना है क्या? अरे इसमें नहीं गया बोर्ड में। बोर्ड में तो बचल है थोड़ा सा, नहीं है ना तो हेला हेला ना है, नहीं है हेला बचल है। हाँ हाँ देखिए बत्ती ना है उतना साफ ताप इधर। ये तो बाथरूम हो गया। हाँ ये वाला बाथरूम है, इसके बगल वाला करंट आ रहा है। नहीं अभी जुमा नहीं है, आ रहा है, छोड़ दीजिए। यहाँ नहीं आ रहा है, तब यहाँ नहीं आ रहा है। उधर लाइन आ रहा है क्या? हाँ इधर जो है ना, छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए। करंट वो नीचे बोर्ड डूबल है, छोड़ दीजिए। करंट आ रहा तो फालतू वोल्टेज है इसलिए अप डाउन कर रहा है। हमारे रात में शॉर्ट किया है, पट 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 पट। बहुत ज्यादा ही पानी है। रहने दे, गेट बंद करके अंदर रहने दीजिए इसको। पानी ही पानी साला। अरे लगाइए कि नहीं लगाइए, पानी सांप तो ऐसे भी घुसेगा साला। नीचे नहीं रही है सांप रे। कनन्नी नहाएगी? अरे हम तो नहा लिए, देख नहीं लिए, आधा डूबल है। डुबकी मार लेंगे, नहा लेंगे ऊपर जाके। आनंदी अब घरे शुद्ध हो गया तो का शुद्ध करेंगे। चाबी है गाड़ी का। पैर के पास सांप था उस समय, बड़ा सांप था वो। बहुत भयंकर पानी आया हुआ है। हाँ अभी नया नया है इसलिए नहीं डालेंगे, कुछ दिन के बाद डाल देंगे।
एगो तो पप्पू अंकल क्या लगाया है, एगो व्हाइट हाउस में लगाया है, एगो शोरूम में लगाया है, और बाइक लगाया है ये पीयूष के यहाँ। अब देख रहे गाड़ी कैसे कैसे क्या करना है। अरे ये कौन सी था यार, इसमें कुछ गोबर था क्या? अरे बोतलों तर रहा है सब, बिहार बंद है, बोतल तैर रहा है। फाइनली गाड़ी तो पूरा डूब चुका है, और डूब ही चुका है पूरा। सिलेंसर तो दिख क्यों नहीं रहा है, सिलेंसर में तो पानी है। स्टार्ट होगा, इंजन में तो पानी नहीं गया होगा। थोड़ा पानी पानी। दे दिए हैं ब्लॉक में, अब भेजा है नहीं भेजा है पता करेंगे। अभी आप जाके ऑनलाइन देखिएगा सारा। राशन पानी तो ले लिया, आलू प्याज। चलिए भैया, कुछ इस तरह पानी का बहाव है हमारे इधर। आइए, डूबा हुआ है। अरे यार बहुत ज़्यादा ही पानी है, देख रहे हो सामने, देखो वो भी डूब रखे हैं यार। अरे एक मेरे साथ आ रहा था, वो आदमी कहाँ चला गया? इनका डर वो लगता, सांप ताप। अभी तो बच गए, आज तो सांप था मेरे पैर के पास। दोस्त मोटर खुली, देख रहे पानी डूबते जा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ही पानी है। अरे कहाँ चल गए रे दोस्त, साला हमें अकेले डर लगता। जीवन रहेगा तो दोबारा ले लेंगे, नहीं रहा तो। अरे साला बहुत ज़्यादा देख रहा पानी। पूरा सांप। अरे गेट लगा दिया। अंकल छी, नाक से बाहर रिकॉर्ड हो गया है, नाक से बह रहा है। क्या टाइम देख रहे हैं, बाढ़ का क्या स्थिति है गाइस। पूरा भागलपुर डूबा हुआ है, बहुत गंदा डूबा हुआ है।
पूरा गैस डूबा हुआ है। ये लोग देख रहे चमक छल्लो कर रहा है, चमक के छल्लो। हाँ डिंग चिका, अरे रे कहा अरे साला, अरे साला, अरे देख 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 कैसे चल रहा है, देख देख देख। कीड़े का लद्दा साला, अरे साले रे भाग लो पेन। पूरा जहाँ आँख जाती है कहाँ। अभी आपको दिखा दें ड्रोन शॉट। क्या बिना ड्रोन शॉट नहीं होगा ड्रोन शॉट। क्यों? छत पे तो और चलेगा। देख लेंगे, चलेगा तो ठीक है, नहीं चलेगा तो कोई बात ही नहीं है। इस ड्रोन शॉट लिया जाए। ये रहा हमारा ड्रोन, ये रहा हमारा कंट्रोलर, ये रहा हमारा एरिया। एकदम मस्त एरिया है। बाकी गाइस इधर पूरा बाहर की वजह से पूरा एरिया डूबा हुआ है। अब गाइस देखते हैं, ड्रोन उड़ाते हैं, ड्रोन कैसे उड़ता है देखते हैं। कोई जा रहा है क्या नीचे, पता नहीं, चलो उड़ा के देखते हैं। बाकी देख रहे पानी, पूरा सिस्टम टाइट है, पूरा सिस्टम टाइट है। ये आपको सरसों महक रहा, स्मेल कर रहा बहुत गंदा। ये डूबा हुआ है गाइस, देख सकते हैं सांप, ओरा सांप।